من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. Translation: Say you, Allah delivers you from this and from every distress, yet you associate partner with him. तर्जुमा: कहो कि खुदा ही तुमको इस तंगी से और हर शक्ति से निजात बख्शता है, फिर तुम इसके साथ शिर्क करते हो. सदक अल्लाहुल अजीम. थैंक यू सुलेमान. नाउ आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस टुडेज गेस्ट स्पीकर्स. We have with us Dr. Atay Rajput from Department of Psychiatry and Behavioral Sciences, LUMS, Hyderabad. We have Mrs. Hira Asim, who is a clinical psychologist. She is in charge of the Adolescent Health Center and Family Health Clinic, Jinnah Hospital, Lahore. We have Mrs. Maruf Akhtar, a clinical psychologist and director of Karachi Psychiatric Hospital, and she is also director of Neurocare. She is certified in CBT from Beck Institute, Philadelphia, USA. Then we have Mr. On Ali, who is CEO and founder of Trauma Release and Wellness Center, Karachi. Today, we are here for the event, Post-Traumatic Stress Disorder Awareness Day. As you all know, this Awareness Day is held on 27 June, but we are holding our event on 30th June. I would like to announce that as we go on with our event, if anyone has any questions, please type them in the chat box and they will be answered. I would now like to call upon our first speaker, Dr. Atay, who will talk about signs and symptoms associated with PTSD. Over to you, sir. Assalamualaikum. Waalaikum assalam. Can you please enable me for screen share? Okay, I just want to share my screen. Is the screen being shown? Yes, sir. Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. My name is Dr. Atay Rajput, and I am a resident psychiatrist and accredited CB therapist. Currently working at Department of Psychiatry and Behavioral Sciences, the Academic University of Medical Health Sciences, Hyderabad. So, first of all, I would like to extend my gratitude towards team of Pakistan Institute of Living and Learning for giving me this opportunity to talk about a very serious and rather prevalent disorder that is very common around the globe. So starting with the topic that I have been assigned with is PTSD signs and symptoms. PTSD stands for post-traumatic stress disorder. Before we start talking about the PTSD, when we talk about psychiatric and psychological disturbances and the issues, usme ek model hota hai that is called gene environment or gene diathesis model. Means ek model hota hai, sorry, stress diathesis model and gene environment model. So us
जिस डायलिसिस मॉडल होता है उसके एक एलिमेंट बहुत सिंपल सा होता है, वो ये कहते हैं कि कुछ ऐसे इलनेसेस हैं, सॉरी तमाम ऐसी इलनेसेस हैं जिनमें एक एलिमेंट होता है जेनेटिक फैमिलियल होता है, ताकि जो जो इलनेस है वो जीन में रन कर रही होती है, और दूसरा एनवायरमेंटल इफेक्ट की वजह से आ रहा होता है। एनवायरमेंटल इफेक्ट या वो स्ट्रेसेस जो नॉर्मल कोपिंग एबिलिटीज से बियॉन्ड होते हैं एक इंसान के, जिस पे एक इंसान मुकम्मल तौर पे उसे कंट्रोल नहीं कर पाता, उसको फेस नहीं कर पाता, ऐसी कंडीशन में ये जो स्ट्रेस होता है वो किसी डिसऑर्डर को मतलब प्रीडिस्पोज कर देता है या प्रेसिपिटेट कर देता है, वो उस डिसऑर्डर को जनरेट कर देता है। अब अगर हम इस मॉडल को समझें तो एक बात तो हमें बहुत क्लियरली समझ में आएगी, एंड वो ये कि ऑलमोस्ट एवरी इलनेस और डिसऑर्डर और डिजीज, चाहे वो फिजिकल हो, डायबिटीज हो, हाइपरटेंशन हो, कार्डियोवैस्कुलर इश्यूज हो, या वो साइकेटिक और मेंटल इनओरिजन हो, डिप्रेशन हो, एंजाइटी हो, इवन स्किज़ोफ्रेनिया हो, तो ये सारी जो इलनेसेस हैं इनमें कहीं ना कहीं स्ट्रेस का एलिमेंट बहुत बड़ा मौजूद होता है। तो स्ट्रेस होगा और इनमें ट्रॉमा का भी एलिमेंट बहुत सारी जगह पे मौजूद होता है, वेदर फिजिकल ट्रॉमा हो, सेक्सुअल ट्रॉमा हो, या इमोशनल ट्रॉमा हो। तो एक चीज तो कंसीडर बहुत समझने की बात है, वो ये कि अगर ट्रॉमा, हर ट्रॉमा और स्ट्रेस हर बीमारी का एक कंपोनेंट होता है, चाहे वो फिजिकल हो या मेंटल हो, उसका एक कंपोनेंट होता है, तो Why there is a need of a specific disorder, जिसको हम PTSD, post traumatic stress disorder बोलते हैं। हालांकि trauma के बाद हम खुद ये मानते हैं कि trauma के बाद disturbances हो जाती हैं, stress की वजह से भी disturbances हो जाती हैं। Then why there is a need of a specific disorder? So उसके लिए आज हम चंद signs and symptoms पढ़ेंगे, और एक need को भी हमें समझने की जरूरत है कि when there is a predisposing stress is everywhere, तो why as a scientist, as a psychiatrist and as a mental health professionals, we felt need to make a separate category for PTSD. So talking about a very very briefly about history, PTSD is ऐसी हमारे पास PTSD का ज्यादा स्कोप हमें ज्यादा नजर आया था after the world wars, कि जिन लोगों ने वर्ल्ड वॉर्स में हिस्सा लिया था, जिन्होंने उसकी तबाहकारियां देखी थी, ट्रॉमास सफर किए थे, उसके बाद वेटरन्स जो ये फौजी थे उनमें बाद में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम नजर आई, और एक क्लासिकल फीचर नजर आता था कि वो उस कंडीशन को, उस वॉर वाली कंडीशन को रीलिव कर रहे होते थे, बार बार वो एक्सपीरियंस कर रहे होते थे। सो देयर इज अ कि आप उस कंडीशन के अंदर, मतलब आप एक वॉर का हिस्सा हो गए, 5 साल बाद 10 साल बाद या इवन 6 महीने बाद, अब आपको क्या होने लगा कि आपको वहां पर मतलब आपको पुराने एक्सपीरियंसेस याद आने लगे, उसी टाइप की आपकी बॉडी कैफियत होने लगी। तो ये एक मेजर इंपॉर्टेंट एलिमेंट था जो बाकी स्ट्रेस रिलेटेड कोई भी डिसऑर्डर था जहां पर स्ट्रेस एक कॉम्पोनेंट होता है उसमें ये एलिमेंट नहीं था, ये अलग चीज। सो देन फर्दर स्टडी किया कि और कौन कौन सी ऐसी चीजें हमें मिलती हैं, कैसे एलिमेंट्स नजर आते हैं जो इसी टाइप के सिमिलर एक स्पेक्ट्रम का हिस्सा है। तो नाउ द टर्म हैज बीन चेंज्ड, इट इज नाउ नॉट द पीटीएसडी, इट इज नाउ ट्रॉमा एसोसिएटेड ट्रॉमा स्ट्रेस डिसऑर्डर स्पेक्ट्रम। सो इट हैज बिकम नाउ अ स्पेक्ट्रम जिसमें वाइड रेंज ऑफ डिसऑर्डर्स को इंक्लूड किया गया है। Talking about the PTSD, PTSD के लिए सबसे पहले की चीज इंपॉर्टेंट है, इसमें की वर्ड है ट्रॉमा, पोस्ट ट्रॉमा स्ट्रेस डिसऑर्डर। स्ट्रेस डिसऑर्डर दूसरे भी हैं, लेकिन ये ट्रॉमा का एलिमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। ट्रॉमा को यहाँ पर डिफाइन किया जाता है जो डायग्नोस्टिक एंड स्टैटिस्टिकल मैनुअल है, जो मेंटल हेल्थ थेरेपिस्ट के लिए कुरान और बाइबल की हैसियत रखता है, जिससे हम लोग सारे डिसऑर्डर्स को क्लासिफाई करते हैं या उसको हम लोग डायग्नोज करने के लिए हेल्प लेते हैं। तो उसके अंदर एक बहुत सिंपल क्राइटेरिया बनाया गया है, वो ये कि इफ अ पर्सन एक्सपीरियंसेस अ क्लस्टर ऑफ सिम्टम्स दैट आर फुलफिलिंग द क्राइटेरिया
एंड द सिम्टम्स, ये जो क्लस्टर ऑफ सिम्टम्स हैं, ये किसी एक्चुअल और थ्रेटेंड, या तो उसने एक्चुअली में वो चीज देखी हो, एक्सपीरियंस की हो, या सुना हो डेथ का, या फिजिकल एंड सीरियस फिजिकल इंजरी का, और सेक्सुअल वायलेंस का, और उसके बाद वो सारे उसको क्लस्टर ऑफ सिम्टम्स से आ रहे हो, दैट मार्क्स वन ऑफ द कैटेगरी, वन ऑफ द की इंपॉर्टेंट फीचर फॉर पीटीएसडी। सो पहला एलिमेंट वो ये है कि एक्चुअल उसने डेथ विटनेस की हो, अब एक्चुअल डेथ उसने एक्सपीरियंस नहीं की होगी, ठीक है। तो वन साइड वी हैव एक्चुअल डेथ, डेथ है, सीरियस इंजरी एंड सेक्सुअल वायलेंस है, ये तीन इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो हमारे पास ट्रॉमा को क्लासिफाई करेगा। लेकिन ट्रॉमा तो ये भी है कि लाइट चली गई, ठीक है, लाइट चली गई और उसके बाद आपके सारे इंपॉर्टेंट काम रुक गए, या आपको बहुत ज्यादा गर्मी महसूस हो रही है, आपके लिए ट्रॉमा तो ये भी है। लेकिन पीटीएसडी में ट्रॉमा जो हो वो इतना सिग्निफिकेंट हो तो वो तीन डोमेन्स में होना चाहिए, डेथ में, सीरियस और फिजिकल इंजरी में, चाइल्ड अब्यूज में, सॉरी इमोशनल पेरेंटल इमोशनल निग्लेक्ट के अंदर, और सेक्सुअल वायलेंस के अंदर, या ये असल हो या इवन ये थ्रेटेंड हो। सो इफ समवन इज ट्राइंग टू मोलेस्ट अ फीमेल टीनेजर ऑफ से लेट्स से 16 और 17 इयर्स ऑफ एज, अब वो असॉल्ट कर रहा है या मोलेस्ट करने की कोशिश कर रहा है, एंड उसने अभी तक रेप अटेम्प्ट नहीं किया है, लेकिन उसकी इंटेंट है, ठीक है, इंटेंट है टू सेक्सुअली वायलेट दैट पर्सन, या उसका कि वो उसका रेप करने की इंटेंट के साथ आ रहा है, और वो बच्ची, वो इंसिडेंट नहीं हो पाता, ठीक है, वो जो लड़की है वो उस चीज से बच जाती है, लेकिन फिर भी इवन द ट्रॉमा इज नॉट देयर, एक्चुअल ट्रॉमा नहीं हुआ है, लेकिन थ्रेटेंड ट्रॉमा हुआ है जिसकी इंटेंसिटी इतनी सीवियर थी कि द चाइल्ड और द फीमेल चाइल्ड मे सफर पीटीएसडी, ठीक है, ये एक बात। अब उसी सेम जगह पर के पता चलता है कि रूम में हो रहा है, ये क्लासरूम के अंदर हो रहा है, ठीक है, एंड बाहर एक लड़का या लड़की उस चीज को विटनेस कर रही है, उसके साथ हो नहीं रहा है, वो विटनेस कर रहा है। सो वन ऑफ द विक्टिम हैज एक्सपीरियंस इट, अदर इज नाउ विटनेसिंग इट, वो देख रहा है कि वो कैसे, क्या नाम है, जो मॉलेस्टर है या जो अटैकर है वो कैसे उस पर अटैक करने की कोशिश कर रहा है, उसे पकड़ रहा है, मारने की कोशिश कर रहा है। तो इवन बाय विटनेसिंग इट लाइव, नॉट थ्रू द जो हमारे पास सोशल मीडिया है या इनडायरेक्ट मीडिया है, अब विटनेस करने से भी दैट पर्सन मे सफर फॉर फ्रॉम पीटीएसडी इन फ्यूचर, अगर वो क्लस्टर ऑफ सिम्टम्स को फॉलो कर रहा। थर्ड थिंग, फॉर एग्जाम्पल, देखिए, एक वो विक्टिम हो गया, एक विटनेस हो गया, लेकिन अब ये जो विक्टिम है ये बच्ची बच जाती है, नाउ ये अपने घर जाती है, उसकी तबीयत खराब हो रही है, बाकी सारे उसके साथ इश्यूज हो रहे हैं एक्यूट स्ट्रेस में, अभी अपनी छोटी बहन को वो सारे एक्सपीरियंसेस बता रही है, उसके साथ हुआ है, और उसकी वो अपने क्लोज फैमिली मेंबर को बता रही है। Even by listening to the whole story, in which there is a threatened trauma, threatening hai, trauma ki category mein threatening hai, actual nahi hai. Even by witness listening to it, jo close family members hain, unme baad mein bhi ye trauma develop ho jata hai, ya PTSD develop ho jata hai. Or in case of actual death, for example, if someone's brother died in road traffic accident, or अब वो मतलब जो लड़का है उसके बड़े भाई का इंतकाल हो गया है, ना वो वहां पर था जिसके साथ था, ना उसने उस चीज को विटनेस किया, लेकिन जब लोग उसको हमारे यहाँ जैसे होते हैं ना स्टोरी बताते होते कि उसका सर कुचला हुआ था, हाथ पे ऐसा हो गया था, धड़ ऐसा चला गया था, इतना ब्लड था, ये सब चीजें सुनने के बाद उसको बाद में पीटीएसडी डेवलप हो सकता है। सो द ट्रॉमा की टर्म्स ये जो यहाँ पर है वो उसको समझना, या एक्सपोजर टू ट्रॉमा को हमें समझना बहुत जरूरी है। इट इज आइदर एक्चुअल और द थ्रेटन ट्रॉमा, और किस वे में हो, या तो एक्सपीरियंस हो रहा हो, या विटनेस हो रहा हो, या उसको सुना जा रहा हो। अपार्ट फ्रॉम देम, अ क्लस्टर ऑफ
symptoms and signs and symptoms must be present. इसमें एक कैटेगरी के सिम्टम्स, अभी इसको हम फर्दर चार कैटेगरी में डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है। तो नंबर वन कैटेगरी इज इंट्रूजन सिम्टम्स। इंट्रूजन का मतलब होता है रीलिविंग। इंट्रूजन मीन्स आप समझें कि इट इज I guess somebody is chatting to me. Okay. So intrusion symptoms are those symptoms. जिसमें intrusion is basically thoughts. जिसमें thoughts, images या वो पुराने experiences आपको mind में आपके ना चाहने के बावजूद भी आते रहते हैं और वो unpleasant होते हैं, आप में anxiety create करते हैं, आपको disturb करते हैं। तो intrusion symptoms include intrusive thoughts, nightmares, रात में सोते सोते आपको ख्वाब आ जाएगा, आप एकदम से उठ के बैठ जाएंगे। फ्लैशबैक्स, पुराने जमाने की वही चीजें आपको याद आने लगेंगी, वो जो मोमेंट्स थे उनको एक्सपीरियंस करेंगे। इमोशनल डिस्ट्रेस, आप हर टाइम एक इमोशनली अनवेल स्टेट में रहेंगे। और ये जो फ्लैशबैक्स हैं, ये जो थॉट्स हैं, ये जो नाइटमेयर्स हैं, उसके बाद आपकी फिजिकल रिएक्टिविटी, जो फिजिकल सिम्टम्स हैं वो बहुत बढ़ जाएंगे, लाइक आपके हार्ट रेट इंक्रीज हो जाएगा, पैल्पिटेशन एंड अदर फीलिंग्स। फिर एक चीज होती है, सेकंड इसका एलिमेंट क्या होता है, एक इंड्यूसिव थॉट्स होते हैं, आप वही पुराने एरियाज को रिलिव कर रहे होते हैं, री एक्सपीरियंस कर रहे होते हैं। सेकंड ये कि परमानेंट और परसिस्टेंट चेंज आ जाता है आपके अंदर, वो ये कि आपको उस ट्रॉमेटिक इवेंट जो है उसका कोई एक ना एक एलिमेंट आपकी मेमोरी से गायब हो जाएगा, ठीक है, खत्म नहीं होता, वो बहुत डीप माइंड में सबकॉन्शियस और अनकॉन्शियस लेवल पे वो जाके सप्रेस हो जाता है, दबा दिया जाता है ताकि उससे आपको इतनी एंग्जाइटी ना हो, तो आप एक पूरा ट्रॉमा का कोई एक पार्ट भूल जाएंगे। अच्छा, दूसरा ये होगा कि आपके जो बिलीव्स होंगे वो बहुत नेगेटिव होंगे और बहुत ज्यादा शदीद बन जाएंगे, एक्सपेक्टेशंस लोगों की आपकी लोगों से बहुत ज्यादा हो जाएंगे। वो ट्रॉमा कैसे हुआ या उसका रीजन क्या था या उसके नतीजे में क्या प्रॉब्लम्स हुई, ये चीजें भी जो एक्चुअल था वो आपकी मेमोरी डिस्टॉर्ट हो जाएगी, वो इवेंट डिस्टॉर्ट हो जाएगी, अब आप उसको आपका दिमाग उससे कोई और एलिमेंट्स या कोई और सीक्वेंस दे देगा। फॉर एग्जांपल, अगर आपकी बाइक एक्सीडेंट हुआ कार से, ठीक है, और आपने उसे विटनेस किया, तो इट माइट पॉसिबल आप बाद में जाके बोलेंगे नहीं कार से नहीं हुआ था, मेरा एक्सीडेंट तो ट्रक से हुआ, तो आप उसको जो एलिमेंट्स है वो चेंज हो सकते हैं। Persistently, आपकी नेगेटिव इमोशनल स्टेट रहेगी, कोई बात अगर मतलब आप सैडनेस में रहेंगे, फियरफुल रहेंगे, एंगर में रहेंगे, आपकी स्टेट्स जो है वो नेगेटिव इमोशनल बॉडी स्टेट्स रहेंगी। विद दैट मूड सिम्टम्स जो क्लासिकल डिप्रेशन का पार्ट होता है वो होना शुरू हो जाएंगे, मतलब आपका इंटरेस्ट नहीं होगा, आपको जिन डेली एक्टिविटीज में मजा आता था वो नहीं होगा, ठीक है, फीलिंग्स ऑफ डिटैचमेंट शुरू हो जाती है, यू आर नॉट now able to make yourself attached with a social group, estrangement कहलाती है ये चीज, कि जो आप एक social group में काम कर रहे हैं, मतलब मैं अपनी अगर work environment में काम कर रहा हूँ, मैं उनके साथ उतना friendly, उनके साथ attachment feel नहीं करूँगा, उनसे दूर दूर रहूँगा, और positive emotions को feel करने की जो आपकी ability है वो कम हो जाती है, खुशी वाली जगह पे खुश नहीं होगा, कुछ acknowledge भी कर लिया मैंने, कुछ अचीव कर लिया तो मैं उतना happy नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल, भाई पता चलता है कि मेरी बहुत ज्यादा जॉब लगी और मैं बोलूंगा ठीक है यार, लगती रहती है, ठीक है, सो दिस इज काइंड ऑफ पेसिमिस्टिक आप बन जाते हैं। विद दैट, विद इंट्रूजन सिम्टम्स एंड नेगेटिव चेंजेस इन कॉग्निशन एंड द मूड, आप में अवॉइडेंस का एलिमेंट आ जाता है। अवॉइडेंस दो टाइप की होती है, अवॉइडेंस ऑफ थॉट्स और फीलिंग्स, आप उस जो ट्रॉमा रिलेटेड आपके थॉट्स आते हैं, आपके फीलिंग्स हैं, आपको याद नहीं करना चाहते, आपकी मेमोरी को अवॉइड करना चाहते हैं, वो चीज याद ही नहीं करना चाहते, उस टाइप के थॉट्स को भी इग्नोर करते हैं कि मेरे साथ क्या हुआ था। तो अगर किसी का रेप की कोशिश की गई थी तो वो बाद में नहीं बता पाएगा कि भाई कैसे हुआ था, कौन था, वो उन फीलिंग्स को नहीं करना, वो मतलब उन चीजों को अवॉइड करेगा। फिर जैसे मैंने एक एग्जाम्पल दी कि वो क्लासरूम में अगर हुआ था तो वो विटनेस करने वाला या जो विक्टिम था दोनों उस क्लासरूम से दूर दूर जाएंगे, उसके पास से गुजरेंगे ही नहीं, ठीक है, तो अवॉइडेंस हो जाएगी। अगर किसी का वंस ऑफ माय क्लाइंट हैड पीटीएस हैड डेवलप पीटीएसडी, क्योंकि उसकी जो वाइफ थी उसको उसने परसिस्टेंटली देखा था हॉस्पिटल के अंदर अंडरगोइंग अ नंबर ऑफ सर्जिकल प्रोसीजर्स, अब वो हॉस्पिटल नहीं जाता था जल्दी से, ठीक है, तो ट्रॉमा रिलेटेड या जो एक्सटर्नल रिमाइंडर्स होते हैं, क्यूज होते हैं, उससे आपकी अवॉइडेंस क्रिएट हो जाती है। एंड
अवॉइडेंस के साथ एक जो बहुत वो एलिमेंट होता है वो होता है अल्ट्रेशन इन अराउजल एंड रिएक्टिविटी। आपकी फिजिकल स्टेट बहुत ज्यादा चेंज हो जाती है। जैसे हमने पहले कहा, सबसे पहले तो सैडनेस, सॉरी इरिटेबल बिहेवियर एंड एंगर आउटबर्स्ट हो जाते हैं। आप बैठे बैठे अचानक से बहुत छोटी बात पे, बहुत माइनर प्रोवोकेशन पे बहुत ज्यादा रिएक्ट करेंगे, बहुत ज्यादा आपका रिएक्शन ज्यादा हो जाएगा। नंबर टू, आपका सेल्फ डिस्ट्रक्टिव बिहेवियर शुरू हो सकता है, जिनके अंदर खुद को मारना काटने की अलामत, सेल्फ हार्मिंग बिहेवियर हो जाता है, सुसाइडल थॉट्स और सुसाइडल आइडिएशन बहुत ज्यादा होती है। ड्रग मतलब जो सब्सटेंस यूज डिसऑर्डर है, आप डिफरेंट क्लास के ड्रग्स लेना शुरू कर देते हैं, आप रेकलेस ड्राइविंग वगैरह शुरू कर लेते हैं, ठीक है। हाइपर विजिलेंस एंड स्टार्टल रिस्पॉन्स। हाइपर विजिलेंस ये ऐसे होता है, जैसे आई एम सिटिंग इन अ रूम इन माय ऑफिस और अभी अगर दरमियान से एक वो दरवाजा खुलता है और मैं बहुत से चौंक के देखना शुरू कर दूंगा कि यार क्या हुआ क्या हुआ, तो ये एक स्टार्टल रिस्पॉन्स होता है कि जो नॉर्मल रिस्पॉन्सेज हैं, ठीक है, वो एकदम से बहुत एक्सेजरेटेड हो जाते हैं। सेकेंड थिंग, हाइपर विजिलेंस, मुझे अपने एरिया के आस पास की सब चीजों का पता चल रहा होगा। मैं बैठूंगा तो ऐसे ऐसे बैठूंगा कि मैं किसी हमेशा होने वाली जगह पे बैठ रहा हूँ कि भाग सकूं। मैं मुझे बाहर चलने वाले लोगों की आवाजों पे फोकस हो रहा होगा, जो मेरे साथ बैठे हैं उन पे फोकस नहीं होगा, बाहर चलने वालों की आवाजों पे फोकस होगा, ठीक है। आस पास से डेंजर की तलाश में लूंगा कि यार ये तो मुझे नुकसान नहीं दे सकता, ये तो मुझे नुकसान नहीं दे सकता। एंड विद दैट, दो और डिस्टर्बेंसेज बहुत ज्यादा होती है, वो ये कि इश्यूज ऑफ कंसंट्रेशन, आपकी मेमोरी या आपका फोकस जो होता है वो खराब हो रहा होता है, एंड आपकी स्लीप डिस्टर्बेंस शुरू हो जाती है। या तो आपको नींद बहुत देर से आती है, अगर आती है तो आपकी बार बार आंख खुलती रहती है, या आपको आसपास सब चीजों का एहसास होता है, डीप स्लीप नहीं होती, या ये होता है कि अर्ली अवेकनिंग शुरू हो जाती है, बहुत दिन रात में बहुत जल्दी सो जाते हैं। ये चार कोर सिम्टम्स हैं, इंट्रूजन सिम्टम्स, अवॉइडेंस, नेगेटिव चेंज इन कॉग्निशन एंड मूड एंड अराउजल सिम्टम्स। इन चार सिम्टम के साथ स्ट्रेसर या ट्रॉमा मौजूद हो, एक ड्यूरेशन मौजूद हो कि ये ड्यूरेशन टोटल टाइम में ये ड्यूरेशन है, ये इन सारे सिम्टम्स का वन मंथ ड्यूरेशन हो, ये ट्रॉमा के बाद तीन मंथ के अंदर भी शुरू हो जाए और उसके बाद ये बाद में रिप्रेस होके 15-20 साल बाद भी दोबारा हो सकते हैं, ठीक है। विद दैट ड्यूरेशन ऑफ 3 months एंड देन फंक्शनल सिग्निफिकेंस, मतलब एक इंसान अपना काम ना कर सके, रूटीन वाले काम ना करे, लोगों से दूर रहना शुरू कर दे, और इन सब चीजों के बाद ये जो कंडीशन है फिजिकल अराउजल, इंट्रूजन, अवॉइडेंस, इसके जिम्मेदार कोई ड्रग्स ना हो, कोई मेडिसिन ना हो या कोई फिजिकल इलनेस ना हो, तो आप इस कंडीशन को पीटीएसडी डायग्नोस करते हैं। सो दैट इज द एंड ऑफ प्रेजेंटेशन। आई एम बीइंग आस्क्ड टू प्लीज एंड द प्रेजेंटेशन, आई एम एंडिंग इट हियर। थैंक यू वेरी मच फॉर ऑल ऑफ द पार्टिसिपेंट्स। I guess the questions can be taken in the end. Yes, sir. Thank you so much. Now we will go on to our next speaker, who is Mrs. Hira Asin. Over to you, ma'am. Assalamu alaikum everyone. Am I audible to you all? Yes, we can hear you. Okay. As you have already known about the symptoms and signs of PTSD, so I think about PTSD. लोग हमें सुन रहे हैं इस वक्त, उनके लिए समझना आसान हो। कोपिंग रेफर्स टू द यूजेज ऑफ स्ट्रेटजीज टू डील विद प्रॉब्लम। प्रॉब्लम्स की वजह से नेगेटिव इमोशंस आते हैं तो हम तो उनको भी हम जो फेस करते हैं उनको हम कोपिंग
control to our reaction, और इसमें हम actions use करते हैं, thoughts use करते हैं and feelings. क्योंकि मैं एक clinical psychologist हूँ, तो मैं उसे उनको डील करते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग के साथ अपने एक्शंस, थॉट्स और फीलिंग्स को लेकर. हम उन स्ट्रेटजीज को बोलते हैं कोप करना. ओके, तो ये क्यों इम्पोर्टेंट है इसको भी जानना बहुत जरूरी है. अब एक बात तो क्लियर, कर सकता है जिसके अंदर एंजाइटी डिसऑर्डर, डिप्रेशन, ईटिंग डिसऑर्डर और सब्सटेंस यूज डिसऑर्डर शामिल है. Ma'am, we are unable to hear you. Hello? Yes, now it's better. Can you hear me? It's yeah. Better? Yeah. Okay. Thank you. Okay. अच्छा, फिर हम ये आगे बताते चलें कि PTSD के जितने भी पेशेंट्स हैं वो लोग 6 टाइम्स ज्यादा then we can use emotional and physical coping strategies. We can use our workplace, then relationships can make our coping easy with PTSD, and there are few other things which I'll elaborate further. Are coping with PTSD. I don't know what's the matter. Yeah, bahut distortion aa rahi hai. I think there is some internet issue. Is it okay now? Yes ma'am, better than before. Okay, please tell me, jaise hi dobara koi issue, do let me know. I think there is some internet connection here, problem here, maybe that's why it's okay. Let me change my mic. Wait. Ma'am, we can't hear you. Hello? Yes, now we can. ठीक है? अभी तो आ रही है. चलो, let's see. Okay. ठीक है, सबसे पहले हम सोशल कोपिंग स्ट्रेटजीज के स्टार्ट करेंगे. बट नंबर वन इज एंड द ट्रीटमेंट इज इम्पॉर्टेंट. और फिर आप उन्हीं की तरह की जो मतलब जो सपोर्ट ग्रुप है आपका, वो भी आप वो वाला चूज करें जो या तो उसी ट्रॉमा से गुजरे हो या जो आपको अंडरस्टैंड
जी, जैसे ही आप प्रेजेंटेशन स्टार्ट करती हैं फिर डिस्टॉर्शन हो जाती है, और जब आप बोलती हैं तो ठीक होता है। तो आई हैव नो आईडिया कि ये क्या प्रॉब्लम हो रहा है। हाँ, अभी जैसे सही आ रही है। ओके, लेट मी जस्ट फाइंड इट अप। देन वी हैव टू स्पेंड टाइम विद पीपल। हम क्या कर सकते हैं? वी कैन गो फॉर अ वॉक, और यू कैन हैव मॉर्निंग कॉफी विद देम, या जिन लोगों को चाय पीना अच्छा लगता है किसी फ्रेंड के साथ, you can have a cup of tea with him or her, then you can play different games, or sabse aasan you can talk on phone. Hum log kisi se baat hi share nahi karte, to zahir hai ki okay, the physical coping is sabse important, being बहुत ज्यादा रुझान है। There is too much distortion device. I don't know what's the matter. Ma'am, we'll move on to our next speaker. Till then, you can reconnect your connection. Okay. Our third speaker is Mr. Maru, who will give guidance to those dealing with PTSD patients. Over to you, Mr. Maru. Assalamu alaikum. My topic is therapy for PTSD, how to handle the patient of PTSD, or clients of PTSD. Okay, there are only two treatments that works, that helps. One is in vivo exposure, and the other is prolonged exposure therapy. Okay, this is obvious, and I'm not going to take much time, that first we have to build alliance. And it might take these few sessions, because the people of PTSD or the clients who have PTSD will not open up. Imagine the girl who has went to ट्रामा, जिसको रेप हुई हो, या कोई जिसको बहुत बड़ा इंसिडेंट हुआ हो, या किसी का फ्रेंड का एक्सीडेंट हुआ हो, उसकी ब्लडी बॉडी देखी हो, वो इतनी जल्दी आपके साथ ओपन अप नहीं होगा जब तक एक स्ट्रॉन्ग आपका उसके साथ रिलेशनशिप नहीं होगा. ओके, द नेक्स्ट थिंग इज, जब हम उसके साथ आई विल एक्सप्लेन एक्सप्लोजर कैसे होता है. जब हम उसके साथ इन वीवो एक्सप्लोजर करेंगे और हम उसके साथ प्रोलॉन्ग एक्सपोजर करेंगे, तो ही इज नॉट गोइंग टू बी रेडी फॉर दैट, बिकॉज दैट्स अ टफ थिंग. आई मीन, मेकिंग हिम टॉक अबाउट इट, मेकिंग हिम इमेजिन व्हाट ही वेंट थ्रू, आसान नहीं होगा. तो हमें उसको उसका रैशनल बताना होगा कि हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अभी तक उसने इस सिचुएशन को अवॉइड किया है, अब इस सिचुएशन को सप्रेस किया है. जब भी उसको ये थॉट आती है तो वो उसको दबा लेता है, उसके बारे में नहीं सोचता. अच्छा, अवॉइडेंस कैसे? लेट मी गिव यू सम एग्जांपल्स. अवॉइडेंस ऐसे, बल्कि एक मेरा केस है कि ऐसे अवॉइड किया कि वी कॉल हिम एबीसीडी, एबीसी ऐसे अवॉइड किया कि उसके फ्रेंड का एक्सीडेंट हो गया, ठीक है, एंड ही सॉ हिज फ्रेंड्स ब्लडी बॉडी. एंड जो दूसरा उस गाड़ी को चला रहा था वो भी उसका फ्रेंड था. ही स्टॉप गोइंग टू स्कूल बिकॉज जो दूसरा उसका फ्रेंड था वो स्कूल में था, तो उसने स्कूल जाना छोड़ दिया. ही डिडंट गो टू स्कूल फॉर लाइक मंथ्स, 3 months, 4 months, 6 months. अच्छा, कोई भी हमारे पास, आई डोंट रिमेम्बर कि कोई क्लाइंट हमारे पास ये कह के आया हो कि मुझे PTSD है. वो डिफरेंट उससे आते हैं, पेरेंट्स लेके आते हैं, भाई ये स्कूल इसने जाना छोड़ दिया, आई डोंट नो व्हाट्स रॉन्ग विद हिम, बिल्कुल डिप्रेस हो गया है, कमरे में बंद रहता है, एग्जाम्स में फेल हो जाता है. देन इट्स आवर जॉब टू लाइक वर्क
figure out ki bhai iska problem kya hai, isko PTSD hai, and then tell the rationale, and then tell them ki you are avoiding that person, kyunki you blame that person. Acha pura hum unko rationale samjha dete hain ki hum aapko us situation ke bare mein, puri situation hame bilkul detail se bataye. जैसे कहते हैं ना ग्राफिक पिक्चर उनसे लेते हैं, दिस हैपेंड देन इट्स नॉट इजी, और बताते बताते यू सी उनके स्टार्ट में बिगनिंग में उनका एंजाइटी लेवल बढ़ेगा, एंड देन वी कैन टेल देम टू स्टॉप एंड दे विल स्टॉप, एंड देन वी विल आई डोंट नो हमारे यहाँ जरा ये फैसिलिटी कम है, लेकिन इट्स बेस्ट अगर हम उनकी वो आवाज रिकॉर्ड कर लें. वो मैं आई टेल यू व्हाई रिकॉर्ड, उनकी वो आवाज क्यों रिकॉर्ड कर रहे. उसके बाद जब और सेशन होंगे तो वो आहिस्ता आहिस्ता बताने से कंफर्टेबल हो जाएंगे. फिर और उनसे पूछा तो आहिस्ता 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 जहां उनके एंजाइटी लेवल बढ़ा है, वी स्टॉप देयर एंड वी कीप ऑन आस्किंग देम विद इमोशंस. ये नहीं कि सिर्फ उनको एक बिल्कुल स्टेज सी वो बतानी है, उनके इमोशंस के साथ उन्हें बताना होगा. लेटर ऑन जैसे हम फोबिया में, बट दिस इज नॉट फोबिया, दिस इज PTSD. फोबिया में तो स्मॉल फियर्स होते हैं ना, डर होता है, फोबिया होता है, तो उसको तो हम डर से डर निकालते हैं, बट इसमें भी हम उनसे हायरार्की बनवाते हैं, हायरार्की बनाए, एंड देन थिंक अबाउट इट कि क्या करना है, किस तरह करना है, एंड दे कैन मेक हायरार्की. नाउ कम टू कौन सा एक्सपोजर था, प्रोलॉन्ग्ड एक्सपोजर. उसमें जो इमेज हम इमेजरी करवाते हैं, वी आस्क देम टू इमेजिन, और इमेजिन जब उनसे करवाते हैं तो हम उसको प्रेजेंट टेंस में करवाते हैं, विच इज नॉट ईजी फॉर देम. लाइक अगर आई हैव केसेस, एक बच्ची थी, रेप हुई थी, ठीक है, एंड शी वॉज रेप्ड बाई हर ओन ब्रदर, एंड शी टोल्ड हर मदर, एंड मदर वॉज लाइक होता है नहीं नहीं जस्ट कीप क्वाइट, बट ब्रदर को उन्होंने बहुत डांटा और सख्ती की, एंड शी आस्क्ड हिम टू स्टे अवे फ्रॉम द सिस्टर, बट दैट वाज़न्ट एनफ, एंड दे ब्रॉट हर कि ये बहुत चीखती है, कमरा लॉक करती है, कहीं जाती नहीं है, पता नहीं इसको क्या हो गया. शुरू में जाहिर है वी डिडंट नो, लेकिन कुछ अरसे के बाद उसने खुलना शुरू कर दिया, एंड देन शी टॉट कि दिस हैपेंड. उसका हमने वही प्रोलॉन्ग एक्सपोजर किया, वी आस्क हर टू टेल अस, टॉक अबाउट इट. फिर हमने उसको इमेज एक्सपोजर करवाया, प्रोलॉन्ग एक्सपोजर करवाया, बट उससे बताते बताते फिर आहिस्ता आहिस्ता उसको जो है, फिर जाहिर है फिर वी इन्वॉल्व हर मदर, एंड वी टोल्ड हर कि टॉक टू योर हस्बैंड. वो एक लंबा इशू था कि आई विल टॉक टू माय हस्बैंड, ही इज गोना डिवोर्स मी, शी वाज सेविंग हर मैरिज, बट लेटर ऑन शी टॉक टू हर हस्बैंड, एंड हर हस्बैंड उसने जो है उसके भाई को ही सेंट हिम समवेयर एल्स. बट शी एक टाइम आ गया था कि शी वाज एबल टू फेस हर ब्रदर एंड टेल हिम कि व्हाई डिड यू डू दिस टू मी. सो इन वीवो एंड प्रोलॉन्ग्ड एक्सपोजर, बहुत सारे स्कूल ऑफ थॉट्स ने, बहुत सारे जैसे CBT हो गई है, मतलब आई एम लाइक मोर इनटू CBT. CBT ने भी इस जो प्रोलॉन्ग्ड एक्सपोजर है इसको अपने उसमें डाल लिया है. मतलब दे आल्सो से कि दिस इज अ गुड वे ऑफ ट्रीटिंग PTSD, एंड दिस इज अ टेक्निक इन CBT. आई मीन गो एंड डू चेक अबाउट इट. ओके, आई वांट टू मेंशन समथिंग एल्स. ये तो PTSD है ना, ये तो ट्रामा है, ये तो बिग ट्रामा है. आई वांट टू मेंशन लाइक स्मॉल टी ट्रामा. ऐसा भी होता है कि छोटे छोटे ट्रामाज होते हैं और उस अननोटिस चले जाते हैं. वो क्या ट्रामा होते हैं, लाइक लेट मी टॉक अबाउट अ गर्ल. शी केम टू मी व्हेन शी वाज यंग, हर मदर निगलेक्टेड हर, शी हैड अ स्ट्रिक्ट पेरेंट्स, उसके बाद शी वेंट टू स्कूल, दैट वाज वेरी स्ट्रिक्ट, शी वाज अब्यूज्ड बाय टीचर्स, शी वाज अब्यूज्ड बाय मौली साहब, by school, by tutor, she got married, she had a very abusive sasural, her husband had anger issues, she came to me, and then we started
doing prolonged exposure therapy with her and somewhat in vivo therapy with her, and slowly she started getting better. So we need to keep eye on ke kisko T traumas bhi hain, small T traumas bhi hain. Uske upar bhi humko apni, we need to keep our eyes open. Acha, ab initial sessions mein what we have to do? Therapeutic alliance banana hai, which is very important. Aur rationale unko samjhana hai, theek hai na? Unko imagine karwana hai, and tab unko anxiety hoti hai, to unko stop karna hai. Uska matlab ye hai ki chote chote wo steps mein jayega. बड़े से लंबा नहीं चलेगा, ठीक है ना? और आहिस्ता आहिस्ता जब सेशंस पर आगे होते जाएंगे, लाइक थर्ड सेशन, फोर्थ सेशन, फिफ्थ सेशन, तो उसमें उनके जो प्रोलॉन्ग एक्सपोजर है वो ज्यादा होता जाएगा, उसका टाइम इंक्रीज होता जाएगा. शुरू में अगर 10 to 15 minutes है, उसके बाद वो 20 to 30 minutes होगा, उसके बाद तो 30 to 40 minutes होगा. लेकिन we have to see ke hamara client tailored hona chahiye. It shouldn't be like ke, okay, book mein likha hai ke 10 minutes hai to main bas 10 minutes ko. Sometimes client can get anxiety after 5 minutes, then we need to stop. Aur koi clients aise hote hain ke wo 15 minutes tak bol lete hain aur baat bata lete hain, so then we can continue. So it has to be like client to client. अच्छा, उसके बाद बहुत सारे इश्यूज होते हैं ना, जो पीटीएसडी के जो क्लाइंट्स होते हैं, दे हैव लाइक सेफ्टी इश्यूज, ट्रस्ट इश्यूज, गिल्ट इश्यूज होते हैं उनको, उनकी सेल्फ एस्टीम लो हो जाता है. पीपल से, थेरेपिस्ट से के उसके ऊपर अलग से वर्क करना होता है. ओके, नंबर वन, जब उनका प्रोलॉन्ग हम एक्सपोजर करवा रहे होते हैं तो उसमें वो इश्यूज भी साथ साथ रिजॉल्व हो जाते हैं, ठीक है ना? अच्छा, नंबर टू, अगर हम देखें कि वो इश्यूज रिजॉल्व नहीं हुए हैं, देन वी नीड टू वर्क ऑन दोज इश्यूज टू. स्पेशली सेल्फ एस्टीम पे तो काम करना होता है. अब उसके लिए वो आपकी चॉइस है कि हाउ डू यू वांट टू वर्क ऑन दोज इश्यूज. यू कैन यूज सीबीटी का, वो जो है कि क्या थॉट आती है, क्या फीलिंग आता है, क्या बिहेवियर आता है. यू कैन यूज टेक्निक्स ऑफ सीबीटी, देयर आर मेनी टेक्निक्स. Or you can talk to them and work on those issues. Like, main batati hoon, there was a client, she came to me and she said, I cannot trust anyone. And because this happened to me. And I was like, okay. So I named few person, and she, like her mother, her sister, they were very nice to her. And she was like, yeah, I have my mother. I can't trust her. I have people in my life. So I told her कि अगर आपकी ज़िंदगी में एक या दो लोग भी हैं जिसको आप trust कर सकती हैं, so that's enough. You don't need bundle of people to trust. So we do work on their trust issues. We do work on their safety issues. So Fester gave me 15 minutes. So I think my 15 minutes are over. Thank you very much for listening to me. And thank you so much, ma'am. That was very informative. Now we have our last speaker, who is Mr. On Ali. He is going to talk about PTSD treatment. So over to you, On. First of all, thank you for having me. I think you've collected a really good panel of speakers here, you know, who've talked about treatment, diagnosis. So I'm just going to share a little bit about myself. I have a total of 8 minutes before I could sort of like leave, but I'm going to just give an introduction about myself so everyone has an idea of what my background is and where I come from. So my name is On Ali. I'm an addiction and trauma therapist. I've been in the field for the last 8 years. I'm the founder of the Trauma Release and Wellness Center. I am a trauma release exercise provider. My specialization is primarily from a therapeutic understanding of things along with a somatic understanding of things. Sahi hai, aur jahan tak meri understanding aur jo mera experience raha hai, I'm just going to allow the first slides to come up so that I can talk from the slides and give you guys an understanding of the details that I'm going to be bringing in. Yeah.
सो पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस का जो ट्रीटमेंट है, जहाँ हर किसी ने बात किया उसके डायग्नोस्टिक्स के ऊपर, सही है. और हमारा एक फॉर एग्जांपल हमारा एक DSM क्राइटेरिया रहा है आइडेंटिफाई करने का कि पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस में कौन कौन लोग होते हैं और कौन कौन से सिम्टम्स आते हैं. जो एक हिस्टोरिकली एक वेरी पैथोलॉजिकल अप्रोच रहा है. वॉट इज सॉर्ट ऑफ लाइक गबोर मार्टिन ने बोला था कि ट्रामा इज नॉट वॉट हैपेंड टू यू, ट्रामा इज वॉट इज हैपनिंग इन साइड ऑफ यू बिकॉज ऑफ वॉट हैपेंड टू यू. बहुत सारे लोग जो है वो एक इवेंट को लेके ट्रामा को आइडेंटिफाई करते हैं, और आई कुड इमेजिन जो जो यहाँ पे हैं उन सब के साथ कोई ना कोई एक तरीके का एक इंसिडेंट होगा जो वो आइडेंटिफाई कर सकते हैं एज ट्रामेटिक. However, if the same incident was to happen with someone else, their body would be responding to it in a very different manner. Okay? Trauma is identified with the difference in somatic responses that happen in the body. Okay? Har insaan ka ek different tarika hota hai body se, har insaan ke body ka ek different tarika hota hai respond karne ka. Aur 21st century treatment of trauma requires us to, as therapists, to understand what is happening in our own body, especially when we're in the presence of someone who's experienced trauma and isn't coming for trauma treatment. One of the main things that we use that help us identify this is something which is called an ACE. Kis kis ko yahan pe pata hai ki ACE kya hota hai? If someone would like to just mention in their in the message box, do you guys know what ACE is? Yeah. ACE is primarily adverse childhood experiences. Okay, and adverse childhood experiences is the number one sort of like criteria that helps us and internationally is used to identify if someone has a capacity to cope with their stresses or not. People with higher ACE scores will find it much more difficult to cope with stresses and traumas. Okay, people with lower ACE scores will find it much more easier to cope with stresses and traumas. So, jab koi bhi banda aata hai hamare paas treatment ke liye, तो हम उनसे रिपोर्ट बनाते हैं, हम उनसे बात करते हैं, हम आइडेंटिफाई करते हैं कि इस कोर्स क्या होता है. ओके, लेकिन एक चीज जो हम लोग आजकल के जमाने हम लोग 21st सेंचुरी ऑफ ट्रीटमेंट होता है उसमें हम क्लाइंट्स को आइडियली रिकॉल करने की जो नरेशन होता है वो हम लोग शुरू में नहीं करते क्लाइंट्स के साथ. ओके, हमारा जो क्लाइंट्स का नरेशन है वो बाद में आता है. अनदर इम्पॉर्टेंट थिंग विच इज वेरी इंपॉर्टेंट अंडरस्टैंड दैट इन 8 मिनट के अंदर अगर मैं आपको ट्रॉमा ट्रीटमेंट के बारे में बताऊंगा तो मैं ट्रॉमा ट्रीटमेंट को बेसिकली एक सॉर्ट ऑफ लाइक इनजस्टिस कर रहा हूँ. ओके, मेरा जो मकसद होगा वो मैं आप लोगों को थोड़े से गाइडलाइंस दे सकूंगा और रिसोर्सेज दे सकूंगा ताकि जो जो लोग यहाँ पे सीरियस हैं ट्रॉमा की फील्ड को परस्यू करने के लिए उसमें जाके वो लोग उनको फॉलो अप कर सकते हैं. मैंने जिस तरह गबोर मार्टे का कोट बताया दैट वॉज वन थिंग. एंड अदर रिसोर्स विच इज रियली अवेलेबल इज बेसिल वैन डर कॉफ्स द बॉडी कीप्स द स्कोर. I'm just curious कि यहाँ पे किसी लोगों ने Bessel van der Kolk का सुना है और उनके body keeps the score के बारे में सुना है? नहीं, okay. So highly recommended अगर आप लोगों को trauma treatment के अंदर जाना है, क्योंकि Bessel van der Kolk basically research के साथ ये बताता है कि आपका जो trauma है वो जिस तरह Gabor Mate ने भी बताया आपके body में store होता है. Okay? That means that I'm more interested in what's happening in your body right now in the present moment then the narration of the experience. And one of the, जिसको trauma-informed therapy बोलते हैं, trauma-informed therapy के 4 stages होता है. सबसे पहला स्टेज होता है जिसमें मैं as a therapist जो है वो अपने आप की कैपेसिटी रखता हूँ अपने आप को रेगुलेट करने के लिए, कि मैं जो हूँ वो इंटेंस सेशंस के अंदर अपने एक सुकून की सांस ले सकता हूँ और आराम से ओवरवेल नहीं होता. सेकेंडली जो है वो मैं उस क्लाइंट के साथ जो मेरे साथ बैठा हुआ है उसको सुकून में आने की कैपेसिटी रखता हूँ, जिसको हम लोग को रेगुलेशन बोलते हैं. जब कोई भी क्लाइंट जो है वो हाई लेवल ऑफ ACE स्कोर के साथ ग्रो अप होता है, यानी कि उसका जो चाइल्डहुड होता है वो एडवर्स होता है, उसके पास इनिशियल डेवलपमेंटल रिसोर्सेज नहीं होते, उनके खुद के बॉडी के अंदर वो कैपेसिटी नहीं होती है कि वो रेगुलेट कर सके अपने आप को. यानी कि फॉर एग्जाम्पल अगर मैं क्लाइंट को ऑन द स्पॉट जब वो आता है मेरे साथ मैं उसको बोलता हूँ कि भाई आपको PTSD है और आपको XYZ करना चाहिए, सही है, द चांसेस ऑफ देम एक्चुअली डूइंग XYZ आर वेरी लिमिटेड. ओके, बिकॉज दे आर ईदर इन फ्रीज फाइट और फ्लाइट. सो वन ऑफ द फर्स्ट थिंग्स दैट आई हैव टू डू फॉर देम इज दैट आई हैव टू को रेगुलेट विद देम. दैट मीन्स आई एम टीचिंग देम रिसोर्सेज दैट कैन एक्चुअली हेल्प देम रेगुलेट देयर नर्वस सिस्टम
so that whenever they have arousal, they can actually go through it. Jisko hum log polyvagal theory bolte hain. Another resource that I would highly recommend all of you guys reading. Polyvagal theory jo hai, wo aapka batata hai ki aapke body mein ek nerve hai, which is called the vagus nerve. Okay, the vagus nerve is fairly responsible from sending messages from the body to the brain. और अगर आपकी जिंदगी में कोई ट्रॉमा होता है और हाई लेवल ऑफ अराउजल होता है, आपका थ्रेट रिस्पॉन्स बहुत एक्टिव होता है, जिसकी वजह से कोई भी चीज आपके एनवायरनमेंट के अंदर आपके पास पेनफुल पास्ट एक्सपीरियंस की वजह से एक परसीव्ड थ्रेट बन जाती है. जब आप एक्टिवेट होते हो, आपका फ्रंटल कॉर्टेक्स जो दिमाग का है वो डिसकनेक्ट हो जाता है और आपका बॉडी जो है वो फाइट फ्लाइट और फ्रीज के रिस्पॉन्स से एक्टिवेट होता है. इन थ्रेट कितने लोगों को जो है वो ट्रिगर होके गुस्सा आता है या फ्लाइट होता है, बहुत सारी बेचैनी होती है और या तो कम्प्लीटली डिसोसिएट हो जाते हैं. और डिसोसिएशन की भी बहुत सारी sort of like तरीके होते हैं जो ऑब्वियसली विद इन द स्मॉल अमाउंट ऑफ टाइम बिकम्स वेरी वेरी डिफिकल्ट टू एक्सप्रेस. बॉडी ट्रॉमा इज स्टोर्ड इन द बॉडी, सही है, इट इज एक्सप्रेस थ्रू द पॉलीवेगल थ्योरी. योर एडवर्स चाइल्डहुड एक्सपीरियंसेस हैव एन इम्पैक्ट ऑन हाउ यू कोप विद ट्रॉमा. All of these things have an impact on when you come into the session. If I'm going to ask you to recall your trauma, what's going to happen is that you're going to relive your experience, which is called flooding, which is a 20th century sort of like model of treatment. It is effective, but it is a 20th century model of treatment. In the 21st century model of treatment, I don't need to know your traumas. Okay? I don't need to know what happened to you. I need to know if you are able to sort of like regulate yourself in that stresses. Okay? First is, I am able to regulate myself. Second is, we're able to regulate together in the session. Third is, the client is able to regulate on their own in the session. Fourth is, the client is able to regulate themselves when they are outside the session. When they reach this stage, that they have the capacity to regulate, yani ke they have the capacity to reconnect their frontal cortex when they are in fight, flight or freeze, I can actually sort of like give them something to do and they will actually do it. Okay. In that state, the success of treatment becomes really high. Other modalities which are also used sometimes, is trauma release exercise, you know. Trauma release exercise targets particularly the psoas muscle in the body that helps in actually allowing us to tremor. When we tremor, we release the stored energy which is in our body. Sahi hai? Aur hamara jo trauma hai, wo somatically release hota hai. You know, and for all the clients that I've treated, that is one of the most profound sort of like safeties that come in when I am not asking them to narrate their experiences to me. And I can actually, just using somatic therapy, allow that trauma to be released from their body and for them to come into post-traumatic growth. One of the things that has sort of like been missed out from our culture and which is now very internationally available, ki hamare paas salutogenic approach ko hum log nazar andaz kar dete hain aur hum ek bahut pathological approach ko dekhte hain. Hum ek, for example, DSM ke through se ek guideline bana dete hain jo hamare ko identify karwata hai ki acha, क्लाइंट के पास अवॉइडेंस है, क्लाइंट के पास बेचैनी है, क्लाइंट के पास इंट्रूसिव थॉट्स हैं, क्लाइंट के पास एक ट्रॉमेटिक इवेंट हुआ है, क्लाइंट हैज अ पीटीएसडी क्लाइंट, दैट इज इट, दैट्स द स्टैंडर्डाइज्ड लेवल ऑफ ट्रीटमेंट व्हिच इज अवेलेबल फॉर देम. ओके, इन द 21st सेंचुरी मॉडल देयर आर सो मेनी मोर थिंग्स व्हिच आर अवेलेबल. वी सी क्लाइंट नॉट जस्ट एज समथिंग, नॉट एज समथिंग दैट इज रॉन्ग विद देम, बट एक्चुअली बिकॉज ऑफ देयर एक्सपीरियंसेस दे आर गोइंग थ्रू एन actually an appropriate response to that event. Disassociation is an appropriate response to trauma. If someone has gone through a car crash, your body is meant to disassociate. If it is staying disassociated, it's because you are technically not able to regulate your nervous system at that moment. My job as a trauma-informed therapist is to actually teach you how to be able to regulate your nervous system so you can actually address and work with those traumas. Okay. Finally, again, this is the third resource that I'm going to be providing to you, is salutogenics. There are resources and available which helps you see the client not just as an individual, but as a sum of entire parts. Okay.
And what does all of this do? What does all of this sort of like allow you to do? One of the main things it allows you to do is that it helps you move into post-traumatic growth. Okay, and that is something which is very important. We celebrate PTSD Day, Awareness Day, जिसमें हम लोग जो हैं वो पोस्ट ट्रॉमेटिक डिसऑर्डर के बारे में आइडेंटिफाई करते हैं. सो ये देयर इज नॉट अ लॉट ऑफ अवेयरनेस अबाउट पोस्ट ट्रॉमेटिक ग्रोथ. ट्रॉमा अलाउज यू टू गेट रेजिलियंस एंड रेजिलियंस इज समथिंग व्हिच कम्स ड्यू टू द ट्रॉमास दैट यू हैव गॉन थ्रू. ओके एंड इन ट्रॉमा इनफॉर्म्ड थेरेपी व्हाट वी डू इज दैट वी हेल्प यू आइडेंटिफाई व्हाट आर द रेजिलियंसेस बिकॉज़ इफ यू वर एबल टू गेट थ्रू दैट एक्सपीरियंस व्हिच वाज वेरी ट्रॉमेटिक and still survive, you have innate resilience inside of you. And what we're going to be doing sort of like in trauma-informed therapy is to help you identify what are the resiliences that you have while staying regulated in this treatment. What I found that these treatments are much more short-term and they have a much more, and the clients are much more responsive to it because they don't have to narrate their experiences and they move from reliving to remembering much quicker. Because of the screen share, I apologize if I wasn't able to see any comments or anything like that. But I hope there are questions and I'm looking forward to answering them moving forward. If you guys need more details about our center, these are the contact infos as well. I'm just going to be ending the screen share if that's possible. Thank you guys. Thank you so much, On. I just want to inform that we will be going a little above 5 o'clock because we are letting Ms. Hira continue her talk. Sure. Mr. Hira, you're on mute. Is it okay now? Yes, it's better. Okay. सबसे पहले तो आई एम वेरी सॉरी फॉर द इनकन्वीनियंस और अब मैं दोबारा वहीं से कंटिन्यू करती हूँ. आई विल ट्राई टू वाइंड इट अप एज सून एज पॉसिबल. अच्छा, हम बात कर रहे थे इमोशनल एंड फिजिकल कोपिंग स्ट्रेटजीज की, जिसमें मैंने बताया कि हम तीन चार चीजें कर सकते हैं. जैसे हम माइंडफुलनेस एक्टिविटीज कर सकते हैं, जैसे प्रेइंग, मेडिटेशन, ये चीजें हम कर सकते हैं. इसके अलावा अगर हम फिजिकल एक्टिविटीज करना स्टार्ट कर दें, एक्सरसाइजेस करना स्टार्ट कर दें, तो ये भी अच्छा कोपिंग स्ट्रेटजी हो सकती है. देन इफ देर आर ग्रुप काउंसलिंग सेशंस, तो उसके लिए भी जरूर जाना चाहिए PDSD से जो निकले हैं उन क्लाइंट्स को. और कीपिंग अ जर्नल, डेली एक्टिविटीज लिखें, अपने हर दिन की बात लिखें, कुछ दिल में आता है वो लिखें, ताकि एक हेल्दी एक्टिविटी बच जाए और आपके पास एक काम करने का मौका मिल जाए और वो टाइम थोड़ा कंज्यूम हो जाए. देन वर्क प्लेस पर कुछ चीजें चेंज करने की बहुत जरूरत होती है इफ यू हैव सफर्ड फ्रॉम अ पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर. उसके लिए क्या है कि अपने स्केड्यूल में फ्लेक्सिबिलिटी अगर आप डिमांड कर सकते हैं अपने बॉस से, तो वो करवा दें. डिस्ट्रैक्शंस को अवॉइड करें और ग्रुप, अगर ग्रुप टास्क हो सकते हैं तो मैक्सिमम टाइम पे वो किया जाए. और अगर हो सकता है तो अपने एचआर डिपार्टमेंट से ये कहा जा सकता है कि मुझे कोई असिस्टेंट दे दें फॉर फ्यू डेज, जब तक कि मैं इस चीज से निकल आऊं. रिलेशनशिप्स बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं. अगर आपकी फैमिली बहुत सपोर्टिंग है एक ट्रॉमेटिक इवेंट के बाद आपको निकालने के लिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है. हाँ, आप अपनी नीड जरूर बताएं कि मैं इस वक्त ये फील कर रही हूँ, या मुझे इस वक्त आप प्लीज मुझे थोड़ा देर के लिए अकेला छोड़ दें. आपका सपोर्ट सिस्टम इतना स्ट्रांग होना चाहिए कि आप उनसे अपनी नीड्स इजीली कह सकें. एंड देन यू शुड कार्व आउट टाइम, आपके अपनी जात के लिए टाइम निकालना चाहिए. या अगर आपको किसी के साथ, अगर आप बहुत कंफर्टेबल हैं, तो आप टाइम निकालें, उस बंदे के साथ जाके टाइम स्पेंड करें और उसको अपने दिल की बात बताएं कि हाउ आर यू फीलिंग आफ्टर दैट ट्रॉमेटिक इवेंट. फिर कुछ ट्रिगर्स होते हैं जो हम लोगों को प्रॉब्लमेटिक हो सकते हैं. कुछ इंटरनल होते हैं, कुछ एक्सटर्नल होते हैं. जिस तरह अगर खुदा ना खास्ता किसी का कोई बॉम्ब ब्लास्ट में somebody has lost his or her loved one, तो अवॉइड किया जाना चाहिए कि वो ट्रिगर्स ना ले, जैसे टीवी ना देखें उतने दिन, या वो वाली न्यूज ना देखें, या इस तरह की चीजें ना देखें जो उनको उसी चीज की याद दिलाएं. ऑब्वियसली हम थेरेपी में बाद में उस चीज से एक्सपोजर करवाते हैं, लेकिन फॉर टाइम बीइंग उन ट्रिगर्स को अवॉइड किया जाए. फिर
अक्सर लोग लाइफस्टाइल चेंज कर लेते हैं, अल्कोहल लेने लगते हैं, ड्रग लेने लग ड्रग्स करने लगते हैं, नींद नहीं बहुत प्रॉपर ले रहे होते, अपनी डाइट का ख्याल नहीं रखते हैं, और बहुत ज्यादा स्क्रीन टाइम कुछ लोगों का ज्यादा हो जाता है, और कुछ लोग अपने आप को बिल्कुल आइसोलेट कर लेते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप हेल्दी लाइफस्टाइल की तरफ ही जाएं एक ट्रॉमेटिक इवेंट के बाद भी। ऑब्वियसली इट इज वेरी डिफिकल्ट, लेकिन विद द हेल्प ऑफ अ प्रोफेशनल और अपनी लाइफस्टाइल चेंज करके आप ये चीजें कर सकते हैं। और अपनी फिजिकल हेल्थ को भी ठीक रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। मेंटल इलनेस तो ऑब्वियसली चल ही रही है, लेकिन अगर हम फिजिकली भी हेल्दी नहीं होंगे, जिस तरह किसी ने अपने किसी बहुत ही करीबी को खो दिया है और उसके बाद वो अपना ख्याल भी नहीं रख रहा है, फिजिकल हेल्थ डिटेरियोरेट हो रही है, तो ऑब्वियसली इट कैन कॉज मोर प्रॉब्लम टू द मेंटल हेल्थ। ओके, इसके अलावा अगर आप प्रोफेशनल हेल्प के लिए जाते हैं तो 3-4 टेक्निक से जो हम लोग अपने सेटअप में भी, अगर कोई पीटीएसडी से क्लाइंट हमारे पास आता है तो हम लोग ट्रॉमा फोकस कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी करते हैं, फैमिली थेरेपी करते हैं, और मेडिकेशन मतलब हम लोग साइकाइट्री में रेफर कर देते हैं इफ द पर्सन नीड्स मेडिकेशन। इसके अलावा EMDR, आई मूवमेंट डिसेंसिटाइजेशन एंड रीप्रोसेसिंग एक टेक्निक होती है, हम वो करवाते हैं। ये टेक्निक अनफ्रीज करती है ब्रेन की इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग को, जो कि अक्सर हमें स्ट्रेसफुल टाइम में ट्रिगर हो जाती है। तो हम उन चीजों को अनफ्रीज करवाते हैं कि इसके बारे में बात करें, डिस्ट्रैक्ट मत करें, लेट्स फेस इट। उसके बाद हम बात करेंगे रेजिलियंस बिल्डिंग की। व्हाट इज रेजिलियंस? रेजिलियंस आम अल्फाज में अगर मैं कहूं तो अडेप्टेशन है टू योर ट्रॉमा, टू योर स्ट्रेस, एनी ट्रेजेडी, एनी थ्रेट। जो चीजें हम अपने अंदर अडेप्ट कर लेते हैं कि इस एनवायरमेंट में एक चीज हो गई है, इट्स ओके, मगर हमें, हाँ, मेरी सर्टिफिकेशन है इसके अंदर, EMDR के अंदर, तो हम ये चीज कर सकते हैं। इट इज द, एक्चुअली हम कह सकते हैं कि बाउंस बैक करने की कैपेसिटी को हम बोलते हैं रेजिलियंस। ओके, अब इसके अंदर हम 3-4 चीजें बता सकते हैं। बिल्ड योर कनेक्शंस, अपना सपोर्ट सिस्टम बहुत स्ट्रांग करें तो रेजिलियंस आपकी अच्छी हो जाएगी। अपनी जात का बहुत ख्याल करें। अक्सर लोग किसी ट्रॉमेटिक इवेंट के बाद अपनी जात का ख्याल करना छोड़ देते हैं, विच इज वी कॉल फॉस्टर वेलनेस। वो लोग ये करना छोड़ देते हैं, नेगेटिव सोचते हैं और अपने बॉडी का भी ख्याल नहीं रखते हैं, अपना ख्याल करना छोड़ देते हैं, सेल्फ केयर छोड़ देते हैं। तो हम थेरेपी में उन पेशेंट्स को इस तरफ लेकर आते हैं कि अपनी जात का भी ख्याल करना शुरू करें, फिर अपनी लाइफ में कोई पर्पस ढूंढे। इसके बाद अगर किसी ने अपना बहुत करीबी खो दिया है तो यू कैन गो टू वेरियस प्लेसेस जहां पर किसी का कोई नहीं है, और आप वीक में एक दिन जाके उनके साथ बैठ सकते हैं, जस्ट टू मेक इट श्योर के उस चीज के साथ आसानी हो जाए। और आखिर में एम्ब्रेस हेल्दी थॉट्स, अपनी चीजों को पर्सपेक्टिव में रखें, एक होपफुल आउटलुक रखें और अपने पास से हमेशा सीखें। एक चीज हो गई है, लेट्स मूव ऑन, आगे के लिए बढ़ना चाहिए और पॉजिटिव आउटलुक रखना चाहिए। थैंक यू। थैंक यू सो मच। We have now come to the end of our event. Thank you so much to all our honorable speakers and attendees. It was great to have you all here.